हमारे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज आपको बहुत ही लेटेस्ट डिज़ाइन बताने जा रहे हैं हर्ट शेप में। यहाँ से जो इसकी लेंथ रखने वाले हैं वो 13.5 इंच रख रहे हैं, यानी 13.5 इंच। यहाँ से हम शोल्डर 7 इंच के रख रहे हैं। और यहाँ से मैं 1 इंच पर गुलाई कर रही हूँ। और यहाँ से मैं लेंथ इसकी 6 इंच ले रही हूँ गले की। और यहाँ से 3.25 इंच। और मैं इसकी कटिंग कर लेती हूँ। इसी के बराबर में फैब्रिक कट कर लूँगी। देखिए हमने इसी के बराबर कर लिया है। इस तरीके से हमारा गला। और देखिए हमने आपको हार्ट शेप में ये वीडियो हमने अपलोड कर दी है। तो जो हमने हार्ट शेप में कटिंग करी थी तो हमारा ये निकल के आया फैब्रिक बुकरम की पट्टी। तो इसी से हम डिजाइन बनाएंगे। देखिए हमने ये कपड़ा लिया है और जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसकी हम कटिंग कर देते हैं। को तैयार कर लेते हैं। पहले हम गले की कटिंग कर लेते हैं और यहाँ पे हम कट्स लगा लेते हैं। उसके बाद हम इसको पलट लेते हैं।
देखिए हमने गले को भी तैयार कर लिया है। अब इसके नीचे के पैटर्न को तैयार कर लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स, मैंने ये वीडियो जो हार्ट शेप में इसकी कटिंग करी थी वो वीडियो मैंने अपलोड की हुई है, आप वहाँ से चेकआउट कर सकते हैं। और एक बार मैं आपको फिर से बता देती हूँ। इस तरीके से मैंने पेपर को फोल्ड कर लिया है और यहाँ से हमने जो इसकी चौड़ाई रखी थी वो 3.25 इंच रखी थी और इसकी हम आपको लेंथ भी बता देते हैं। साढ़े 6 इंच, 6.5 इंच। यहाँ से इस तरीके से हम 9 इंच पर मार्क कर रहे हैं और यहाँ से हम चौड़ाई में 3.25 इंच पर ही निशान लगा रहे हैं। यहाँ से हम 1-1 इंच के मार्जिन से देखिए ये गला है और ये इसका जो पैटर्न निकल के आया हम इससे बना रहे हैं गला। हम इसको रख लेते हैं और इसको चिपका लेते हैं। ये हमने इसको प्रेस से चिपका लिया है और यहाँ पे इस तरीके से कट्स लगा लेते हैं और इसको ऐसे फोल्ड करते हुए स्टिच कर लेते हैं। हमने यहाँ पर सिलाई लगा ली है और जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसकी हम कटिंग कर लेते हैं। देखिए एक्स्ट्रा फैब्रिक को हमने कट कर लिया है। इसको हम सीधी साइड लगाएंगे। तो देखिए ये हमारा कपड़ा सीधी साइड को है। इस तरीके से बराबर कर लेते हैं। नाखून से इसमें एक लाइन ड्रॉ कर लेते हैं बीच सेंटर में इस तरीके से। लाइन ड्रॉ कर ली, इसको हम इस तरीके से रखेंगे। सेंटर के बीचों बीच रखना है। इस तरीके से
हम यहाँ पर सिलाई लगा रहे हैं वो आधे इंच के गैप से लगा रहे हैं, क्योंकि हम यहाँ पर लेस लगाएंगे। जो सिलाई ये दिख रही है इसको हम बाद में यहाँ से निकाल देंगे। आप इस लेस को सुई की हेल्प से भी लगा सकते हैं। क्योंकि इसमें खींचने की दिक्कत नहीं आती बार बार। ये बहुत ही धीरे धीरे लगानी पड़ेगी। देखिए हमने लेस लगा ली और यहाँ पर हम ब्लैक कलर की पाइपिंग लगाएंगे, तो इसको हम यहाँ से हटा देते हैं। हम 2 पट्टियाँ कट कर लेते हैं। दो पट्टियाँ कट कर ली। देखिए हमने इसको डबल रखा हुआ है। हमें ये पट्टियाँ यहाँ तक लगानी है। तरीके से हम पाइपिंग निकाल लेते हैं इसमें से। देखिए हमने पाइपिंग लगा ली। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। हमारा वीडियो देखने के लिए